हमारे साथ हैं मसूद अहमद मुल्ला जी। आप हावड़ा से कलकत्ता से आए हैं। आपको MDS बीमारी हो गया था। कब से बीमारी हुई, फिर कहाँ कहाँ आपने इलाज कराया और अभी क्या परेशानी हो रही है, ये लोगों को बताइए। लोग इस बीमारी से काफ़ी परेशान हैं। ऐसा क्या हुआ जिससे ये बीमारी हो गया, बताइए लोगों को। मेरा प्रॉब्लम 2019 सितंबर से शुरू हुआ है। तो प्रॉब्लम हुआ है, ब्लीडिंग हो रहा है, मुंह से खांसी के साथ ब्लीडिंग हो रहा है। तो मैंने SSKM में भर्ती हुआ, वहाँ से मेडिकल कॉलेज में गए, तो फिर वहाँ से NRS में गए, वहाँ पर ठीक नहीं मिला। वहाँ से भेलोर आ गया, CMC मेडिकल कॉलेज में दिखाया, वहाँ पर रिपोर्ट वगैरह किया, वहाँ से ठीक नहीं हुआ। कीमो देने को बात किया था, तो मैंने वहाँ से भी नहीं दिखाया, तो चल आया यहाँ पर इंदौर में। यहाँ पर सर्च होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के लिए मैं आया हूँ। बेलूर में क्या बोला उन लोगों ने आपको? कीमोथेरेपी लेना। इसके पहले आप क्या क्या टैबलेट ले रहे थे? इसका पहले मैं वहाँ पर मेडिकल कॉलेज में जब दिखाया था, वहाँ पर फॉल वाइट दिया था, तो और कुछ नहीं दिया। फिर वहाँ से कोविड-19 की वजह से वो बंद हो गया, तो प्राइवेट में दिखाया, वहाँ पर साइक्लोस्पोरिन दिया था। तो साइक्लोस्पोरिन खाने के बाद कमा नहीं है, बढ़ गया है, ज़्यादा बढ़ गया है खून ज़्यादा। 24 आवर्स में मैंने ब्लीडिंग शुरू होने सकते, जब शुरू होती है प्लेटलेट देने से, फिर थोड़ा ठीक हो जाता है, फिर 48 आवर्स में फिर प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। देखिए दोस्तों, कोविड एक अलग समस्या है और अप्लास्टिक एनीमिया और MDS अलग समस्या है। यदि आपको ब्लीडिंग हो रही है, या मुंह से खून आ रहा है, या यूरिन में स्टूल में ब्लड जा रहा है, या महिलाओं को मेंसेस लगातार 2 महीने 3 महीने चल रहा है, तो तुरंत ही नज़दीकी डॉक्टर को मिलें या होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लें। होम्योपैथिक दवाइयों से ब्लीडिंग भी रुक जाती है और प्लेटलेट और RBC भी बढ़ने लगते हैं। मैंने कुछ इसके लिए डाइट प्लान बनाया है ये बीमारी के लिए, तो आपको ये सारा भी खाना है। इसमें देखिए, भुना हुआ चना और गुड़, गर्म दूध के साथ हल्दी, बादाम, भुनी हुई सोयाबीन भुना हुआ, देन पालक, पपीता, पिंक खजूर, सत्तू और गुड़, गेहूं का दलिया, गुड़ और दूध, आंवले का मुरब्बा या आंवला कैंडी, गाजर, चीकू, चुकंदर, सेब, अनार, किशमिश, छोहाड़ा, मुनक्का, अंजीर और फिश और एग्स, ये आपको खाने के लिए रेगुलर यूज़ करना है। ये हमने स्पेशल बुकलेट बनाया हुआ है जो MDS और अप्लास्टिक एनीमिया का बीमारी है ना, उसके लिए। इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए और इसके अनुसार रहिए, अच्छा होएगा। सर, ये जो पपीता आपने बोला है, पपीता कच्चा या पक्का? कच्चा का सब्जी बना करके खा सकते हैं और पका हुआ ऐसे ही खा सकते हैं, खूब अच्छा रहेगा जी। तो दोस्तों, आपको भी यदि परेशानी हो रही है और आप बहुत सारा अस्पताल में ट्रीटमेंट कराने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक नहीं हो रहा है, तो आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के लिए हमको कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है 07314989 नंबर फिर से सुन लीजिए, 07314989 या मोबाइल नंबर है 9826042287 9826042287। एडवांस्ड होम्यो हेल्थ सेंटर, इंदौर, मध्य प्रदेश, इंडिया। थैंक यू, धन्यवाद।